गौ सेवा कर्म नहीं धर्म है हमारा। धर्म के लिए हम कुछ भी कर सकते हैं। जय श्री राम, जय गौ माता। उदय की इन किरणों को ये बादल क्या रोकेंगे। ये तो है तपती ज्वाला, आग में क्या झोंकेंगे। उदय की इन किरणों को ये बादल क्या रोकेंगे। ये तो है तपती ज्वाला, आग में क्या झोंकेंगे।